सर, टीएनपी मेंबर ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट प्रोफेसर रविश सर, ऑल स्टाफ मेंबर इलेक्ट्रिकल सीनियर मेंबर प्रोफेसर आशीष पटेल सर, एंड डियर स्टूडेंट ऑफ अवर एस एन पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड रिसर्च सेंटर उमरा, माई सेल्फ डॉक्टर दमयंती जी बड़खा, ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर ऑफ एस एन पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड रिसर्च सेंटर, वेलकम यू ऑल इन बिहाफ ऑफ अवर इंस्टीट्यूट. Now in this pandemic, when youth is worried and confused in this pandemic, as they are going to complete their studies, but they are very confused how and when we will get the job. So in this pandemic time, our institute, our students to guide and motivate them. Our institute organized many technical events consistently for students to gain knowledge in various aspects of life. Today, training and placement cell of our institute is organized this webinar to boost confidence of students and make them aware about the training and recruitment process in various government sectors. I am here to welcome Mr. Bhivani sir, one of the leading personality and director of Viking Academy, with us to guide our students. But before giving speaker introduction, I would like to share few words about our institute, as sir is new for us as a speaker. Vidya Bharati Trust is mainly associated with the education for more than 3 decades near Bardoli of Surat district, and has now evolved as a symbol of quality education dedicated to nurture the talent and aspiration of the bright youth of our nation. S. N. Patel Institute of Technology and Research Center Degree College is premier institution approved by the All India Council of Technical Education AICT New Delhi and affiliated with the Gujarat Technological University, GTU Ahmedabad. Our institute is leading with more than 540 admissions compared to nearby engineering colleges because of the quality education, expert and experienced faculty with PhD and postdoctoral degrees from various reputed IIT, NITs and different universities. In last 9 years, our institute students achieved more than 13 gold medals consecutively. Institute is also actively participate in various technical and non-technical activities for society and nation development. So, with the end of that, I would like to request Professor Ravish Hirapara sir to give speaker introduction and say few words about department to start the session. Ravish sir. Good morning, all of you. I am Dr. Ravish Hirapara. And thank you, madam, giving me opportunity to introduce speaker. Mr. Bhimani sir, Chetan Bhimani sir, is a director of Banking Academy and having vast more than 10 years of experience in competitive exam field. Sir, resume include big data. So request to eminent speaker to introduce our audience and can start the sessions. Okay, thank you, sir. Yes, sir. Ji, first of all, good morning to all. Meri awaaz aa rahi hai? Yes, yes. Audible. Yes. Pehle to main Rozgar Kachehri Surat Employment Office and S.N. Patel Institute of Technology and Research Center, उसका मैं धन्यवाद करना चाहूँगा और आभारी हूँ. साथ साथ में कॉलेज के प्रिंसिपल न्यूज सर, दमयंती मैम एंड रवि सर, सबका मैं आभारी हूँ, क्योंकि आपकी जो भी स्टूडेंट है और ये जो हम इंजीनियरिंग फल के स्टूडेंट है, उसके कैरियर के लिए, उसको कैरियर गाइडेंस के लिए मुझे इनवाइट किया. और मैं भी उम्मीद करूँगा कि ये जो आज 1 आवर का वेबिनार है, उसमें स्टूडेंट को हम कुछ ऐसा दे पाए कि उसका जो कैरियर है उसमें कोई ना कोई फील्ड में जब वो अपना कैरियर बनाने आगे जाएंगे, तो आज का जो उनका वेबिनार है, तो उसमें मैं कुछ 1% पार्ट बन पाऊं उसके कैरियर में, और फ्यूचर में जब भी वो कोई अच्छी पोजीशन पे हो, तब आज एक कॉलेज के लिए भी प्राउड मोमेंट होता है कि उनके स्टूडेंट कौन कौन सी जगह पे अच्छी जॉब पे या तो अच्छी फाइनेंशियल
एक स्टेबिलिटी के साथ और अच्छी कॉर्पोरेट जॉब गवर्नमेंट जॉब में बहुत अच्छी पोजीशन पे जॉब करते हो तो कॉलेज के लिए भी प्राउड है। और आज का ये वेबिनार है उसमें मेरा भी यही एक एक्सपेक्टेशन होता है कि मैं कोई भी स्टूडेंट को अगर गाइड करूं तो वो उसके कैरियर में कहां ना कहां उसको ये 1% भी अगर काम आए तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो अगेन थैंक्स टू एम्प्लॉयमेंट ऑफिस एंड SN पटेल कॉलेज। दोस्तों आज इलेक्ट्रिकल फील्ड के स्टूडेंट के लिए ये वेबिनार है। वैसे तो बहुत सारे स्टूडेंट हमारे थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के स्टूडेंट होते हैं, लेकिन अगर वेबिनार की अगर बात किया जाए और जब कॉलेज की ओर से हमें ऐसे पैंडेमिक टाइम में भी करियर के बारे में सोचना, करियर के बारे में ऑलवेज गाइड करना और एक अच्छा एजुकेशन प्रोवाइड करना, नॉट ओनली फॉर डिग्री एजुकेशन बट ऑल्सो फॉर करियर अपॉर्चुनिटी आफ्टर ग्रेजुएशन एंड आफ्टर इंजीनियरिंग, कि हर एक स्टूडेंट को आज एक अच्छा जॉब चाहिए, अच्छा करियर चाहिए। उस सिचुएशन में आज पेंडेमिक में हम अगर फिजिकल भी नहीं मिल पा रहे, लेकिन अगर वेबिनार थ्रू अब इतने सारे स्टूडेंट अगर जुड़े हैं तो मेरा एक कोशिश ये रहेगा कि आपका ये 55 मिनट या 1 आवर्स का जो सेशन है उसमें आप कुछ ना कुछ आज लेके जाओगे। दोस्तों हम गवर्नमेंट जॉब की बात करें उससे 5 मिनट हम आज का जो करंट सिनारियो क्या है, आज कौन सी सिचुएशन चल रही है, हम किस फील्ड में आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन मुझे खुशी की बात यह है कि मैं इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट को गाइड कर रहा हूं और मैं भी इलेक्ट्रिकल फील्ड से हूं और आज कॉम्पिटिटिव फील्ड के स्टूडेंट को मैं गाइड कर रहा हूं। आज से कुछ साल पहले मैंने भी इलेक्ट्रिकल फील्ड में से डिग्री लिया है और आज मैं उसी स्टूडेंट को गाइड कर रहा हूं, तो वो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। दूसरा दोस्तों कि हर एक फील्ड में मैं ये नहीं आज बोलना चाहूंगा या तो मैं आज उस लिए आपको गाइड नहीं कर रहा हूं कि आपके पास एक ही ऑप्शन है। मैं जानता हूं इंजीनियरिंग के बाद आपके पास बहुत सारे फील्ड होते हैं। कोई स्टूडेंट ऐसे होंगे डिग्री के बाद जॉब करना चाहते हो डायरेक्टली, ठीक है, हो सकता है कोई अच्छे कैंपस आते हो, या तो हो सकता है पेंडेमिक टाइम में ये थोड़ा कैंपस का सिनारियो कम हुआ हो, तो कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं डायरेक्ट कुछ कंपनी में जॉब करने जाते हैं। नो डाउट आप 15,000, 20,000, 25,000 सालाना 3 लाख, 5 लाख हो सकता है पैकेज भी हो, लेकिन आज मेरा जो ये आपको गाइडेंस है वो नॉट ओनली फॉर ऐसे स्टूडेंट के लिए नहीं है कि जो अच्छे पैकेज पा रहे हैं। ये मेरा सेशन इसके लिए है कि आप इंजीनियरिंग किया हुआ है अपने फाइनल ईयर या तो थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो, आपको एक ऐसी पोजीशन चाहिए ग्रेजुएशन के बाद, आपको एक ऐसी जॉब चाहिए ग्रेजुएशन के बाद जो आपने जो इस 4 साल में जो टाइम दिया हुआ है ना उसको फुलफिल करता हो। ऐसा जरूरी नहीं है कि हम टेक्निकल फील्ड के स्टूडेंट हैं और टेक्निकल में ही 8-10 हज़ार में 2-3 साल जॉब करते रहे। मैंने बहुत सिनेरियो देखा है, हम इंजीनियरिंग के बाद 10-12 हज़ार, 13 हज़ार, 15 हज़ार, 17 हज़ार में कुछ ना कुछ कोई कंपनियों में हम काम करते रहते। दोस्तों ऐसा जरूरी नहीं कि टेक्निकल के बाद टेक्निकल ही आपका कैरियर हो। मेरा तो आपको ये राय है कि आप किसी भी फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो, किसी भी फील्ड में आप जॉब लेना चाहते हो, दोस्तों ये देखिए कि आपकी डिग्री की वैल्यू ज्यादा है या आपकी टेक्निकल फील्ड की वैल्यू ज्यादा है। दूसरा, इसमें से कुछ स्टूडेंट मैंने जैसे बताया कि कोई डिग्री के बाद डायरेक्ट जॉब करेंगे, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो मास्टर के लिए जाएंगे, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो प्राइवेट कंपनियों में जाएंगे, कोई गवर्नमेंट के लिए अप्लाई करता होता है, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो गेट करते होते उसके बाद फिर मास्टर के लिए जाते होते। तो दोस्तों ये आपके पास हो सकता है 5-10 फील्ड हो कि आगे करियर कहां किस फील्ड में बनाने का है, ठीक है, लेकिन आज मैं जो आपको गाइडेंस दे रहा हूं उसको भी एक, अगर आपके पास 5 ऑप्शन हो करियर के तो मैं आज आपको जो गाइडेंस दे रहा हूं उसको 6 नंबर पे रखिए। अगर आपके पास 10 रास्ते हो अलग अलग फील्ड में करियर बनाने के, लेकिन आज अगर मैं आपको जो गाइडेंस दे रहा हूं उसको 11वें रास्ते पे रखिए। दोस्तों उसको कंपेयर करिए, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप से ही इस फील्ड में काम करना चालू करो, लेकिन आपके पास 6 फील्ड है ना तो 6-6 फील्ड को कंपेयर करिए कि किसके बाद आपके पास
कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटी है, आपके पास सैलरी स्टैंडर्ड क्या है, आप जिस फील्ड में जा रहे हो वहां पे एज ए पोस्ट आप कौन सी पोजीशन पे जा रहे हो, और आज मार्केट में आपका एक जो लेवल का जॉब है वो किस लेवल का है। दोस्तों हर एक चीज इंपॉर्टेंट है। अगर 10-12 हजार 15 हजार का जॉब करना होता तो दोस्तों 12वीं के बाद भी लोग कर रहे हैं, 10वीं के बाद भी लोग कर रहे हैं, नहीं कर रहे ऐसा नहीं है। दूसरा, कोई स्टूडेंट को ऐसा होता है कि मैं तो इंजीनियरिंग फील्ड का स्टूडेंट हूं, मेरे लिए तो यही चीज बनी हुई है। नो डाउट दोस्तों, हर एक चीज हर एक के लिए बना है, लेकिन जब भी आप कोई फील्ड में जाओ तब हर एक फील्ड को एक बार कंपेयर करना जरूरी। दूसरा दोस्तों, कि लगभग कोरोना को 1 साल होने आया, उसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि हम पूरा दिन वही सुनते हैं, लेकिन 2-3 चीज आपको ऑब्जर्व करवा रहा हूं दोस्तों, कि जब स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था, सख्त लॉकडाउन मार्च से लेके मई 2020, अभी थोड़ा वापस इस फील्ड ये कोरोना का थोड़ा ट्रेंड बढ़ा है, लेकिन अभी इतना इफेक्टिव अपन कितना, मतलब जब पहले था उससे और इसमें जमीन आसमान का फर्क है। लेकिन जब स्टिक लॉकडाउन था, फिर जून के बाद जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, धीरे धीरे जब ये फील्ड रीओपन होने लगा, लेकिन उससे पहले जब 3 महीना स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था, दोस्तों ये चीज देखिए कि आपने हर एक चीज को फील किया है, हर एक फैमिली ने फील किया हुआ है, हर एक जॉब वाले पर्सन ने फील किया है कि कौन सी जॉब आपकी स्टेबल है, कि कहां पे आप एज अ फाइनेंशियल स्टेबल रहे। दोस्तों 3 महीने में तो बहुत सारे बिजनेस बंद थे, सब बहुत सारे लोगों की जॉब से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न थे, किसी की जॉब चली गई, किसी को आधी सैलरी में जॉब करना पड़ रहा है दोस्तों। और दूसरा, जब आप इस सिचुएशन में फैमिली के साथ बैठे होंगे तब एक तो विचार आपको आया होगा दोस्तों, क्या कि एक अच्छी जॉब चाहिए, फैमिली में एक पर्सन तो ऐसा होना चाहिए, 10-5 मेंबर की अगर फैमिली हो, 3 मेंबर की फैमिली हो, लेकिन एक विचार आएगा कि अगर हम अगर फैमिली में जॉब करते हो, नो डाउट कर सकते सारे लोग, लेकिन एक पर्सन ऐसा होना चाहिए जिसके पास एक ऐसी जॉब हो जो चाहे कोई भी पेंडेमिक आए या कोई भी ऐसी वर्ष ऐसी सिचुएशन आए, तब भी हमारा जॉब जो है ना वो सिक्योर या तो स्टेबल जॉब होना चाहिए, हमारी फाइनेंशियल सिस्टम डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए दोस्तों। दूसरी बात, कोरोना सिचुएशन में चला क्या दोस्तों, पहली चीज आप अगर आजू बाजू में ऑब्जर्व करोगे, जब स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था बाहर निकलने का भी मना था, तब कुछ डिपार्टमेंट ऐसे थे, भले अगर घर पे भले अगर वर्क फ्रॉम होम चल रहे हो या तो भले गवर्नमेंट ने मना किया हो, लेकिन उसका जॉब और फाइनेंशियल सिस्टम कभी नहीं डिस्टर्ब हुआ है। पहली चीज, जो स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट है दोस्तों, चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट हो, एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट हो, वहीवटी डिपार्टमेंट कोई भी होगा, या जीपीएससी लेवल तक की कोई भी जॉब होगी, स्टेट गवर्नमेंट की जितनी भी जॉब थी, हेल्थ डिपार्टमेंट हो, कोई भी हो दोस्तों, सारी जॉब चालू थी, सारी सिचुएशन चालू थी, उनको कभी फिनेंशियल स्टेबिलिटी रिलेटेड कभी प्रॉब्लम नहीं आया। दूसरा डिपार्टमेंट दोस्तों, बैंकिंग, चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, बैंकिंग की कोई भी जॉब थी, बैंकिंग की कोई भी सिचुएशन थी, कोई भी जॉब डिस्टर्ब नहीं हुई, हर एक एम्प्लॉय अच्छी तरह से जॉब कर रहा है और उसका कभी फाइनेंशियल सिस्टम डिस्टर्ब नहीं हुआ। किसी को ऐसा लगता होता है कि मैं तो इलेक्ट्रिकल का हूं तो मुझे और बैंक से क्या लेना देना, दोस्तों बताऊंगा मैं अभी पूरी सिचुएशन से वाकिफ करूंगा। उसके बाद दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट, इनकम टैक्स, जीएसटी, सीबीआई, आईबी, पोस्ट, रेलवे, ये जितने भी डिपार्टमेंट है, इससे ऊपर यूपीएससी, जो भी जीपीएससी जैसे स्टेट गवर्नमेंट में होता है, वैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की यूपीएससी रिलेटेड, मतलब जितने भी गवर्नमेंट के जितने भी वहीवटी डिपार्टमेंट है, चाहे पूरे इंडिया में कोई भी कंपनी होगी, चाहे वो ओएनजीसी हो, एनटीपीसी हो, या तो मल्टीनेशनल कंपनियां, शायद आप नाम जानते हो, जानते हैं ठीक है, किसी भी जॉब प्रोफाइल में दिक्कत नहीं आए। बाकी लोकल जहां पे भी आप जिस सिचुएशन में थे, हर जगह पे कहां ना कहां पेंडेमिक का इफेक्ट हुआ है दोस्तों। तो मेरा आपको ये एक आज एडवाइस है कि जॉब ऐसी या ऐसी स्टेबल जॉब पे जाइए दोस्तों, हर एक सिचुएशन में। देखिए सिक्योरिटी कोई जगह पे नहीं है, गवर्नमेंट में भी अगर बिना बोले अगर आप 20 दिन नहीं जाओगे ना, गवर्नमेंट निकाल देगा, लेकिन एक स्टेबल जॉब होगी। और बात करूं कि जितनी भी गवर्नमेंट कॉलेजेस है, अच्छी अच्छी गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेजेस है, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज है,
जैसे हमारी कॉलेज है, ठीक है, तो हर एक कॉलेजों में जो भी हमारे प्रोफेसर है या जो भी हायर लेवल की ऑथोरिटीज है, उनके लिए भी आज एक स्टेबल करियर है दोस्तों। तो हम जिस फील्ड में जाना चाहते हैं उसका हम सोच पहले से ही कर लिए कि आपके पास 10 करियर है ना, तो पहले से ही डिसाइड करिए कि किस करियर में जाना है। इंजीनियरिंग बन गई है मतलब ऐसा मतलब नहीं है कि मैं टेक्निकल फील्ड का ही स्टूडेंट है। टेक्निकल फील्ड से आपके पास दूसरे 15 फील्ड ओपन है जो आप करियर में अच्छी आपको जॉब देते हैं, अच्छी सैलरी देते हैं और अच्छा करियर देते। तो दोस्तों आज हम उस सारे फील्ड की बात कर रहे हैं जिस फील्ड में आप अच्छी तरह से आपका करियर बना पाओ और एक स्टेबल जॉब मिले और एक अच्छी पोजीशन मिले। दोस्तों मैं कुछ आपको स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, ये जो स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ उसके ऊपर हम डिस्कस करते जाएंगे। जस्ट मिनट, मैं मैनेजमेंट से एक रिव्यू लेना चाहूंगा। स्लाइड कंप्लीटली दिख रहा है स्टूडेंट को? स्टूडेंट को स्लाइड दिख रहा है क्लियर? नो सर। नहीं सर, नहीं दिख रहा है। जस्ट मिनट। यस ओके ओके सर। यस सर, नाउ इट इज विजिबल। यस ओके। तो दोस्तों हम अलग अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की आज बात करेंगे जहां पे आप अच्छा करियर बना पाओ, चाहे आप इंजीनियरिंग फील्ड के स्टूडेंट हो या किसी भी फील्ड के स्टूडेंट, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट तो पहले डिसाइड कर लेते कि हमें इस फील्ड में जाना है नहीं जाना है। दोस्तों जाना नहीं, अगर आप डिसाइड करो तो आपके हाथ में जॉब, एग्जाम देने से पहले डिसाइड नहीं कर सकते, सिलेक्शन होने से पहले डिसाइड नहीं कर सकते। जब आप सिलेक्ट हो जाओ ना कोई भी फील्ड में, तब हम डिसाइड कर सकते हैं कि हम इस फील्ड में नहीं जाना चाहते। दूसरा, तभी डिसाइड करने का इस फील्ड में जाना नहीं चाहते हो जब आपसे पास इससे अच्छी कोई जॉब हो। दोस्तों पहले मैं बैंकिंग सेक्टर की बात कर रहा हूं। दोस्तों आप ये भूल जाइए अब कि मैं इंजीनियरिंग का स्टूडेंट हूं, नो डाउट, लेकिन आप ये भी साथ में याद रखिए कि मैं डिग्री लेके और एक अच्छा ग्रेजुएट स्टूडेंट हूं। आप इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हो तो वो टेक्निकल के लिए सीमित है, लेकिन जब आप जनरल फील्ड में जा रहे हो तब आप ये सोच के जाइए कि मैं एज ए ग्रेजुएट हूं। तो दोस्तों आज कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम ले लो, 100 में से 50 लोग इंजीनियरिंग फील्ड वाले होते हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम्स दे रहे हैं। और स्पेशली बैंकिंग फील्ड की अगर मैं बात करूं, दोस्तों मैं आपको आज एक कंप्लीटली कॉन्फिडेंस के साथ बता रहा हूँ कि आपके आजू बाजू में, आप पूरे सूरत में, पूरे गुजरात में कहीं पे भी रहते हो, आजू बाजू में आप गवर्नमेंट बैंक में एक बार जाके आइए, SBI बैंक में जाके आइए, बैंक ऑफ बड़ौदा में जाके आइए, और वहां जो एम्प्लॉय बैठे हैं ना उसको एक बार मिलके आइए। आज मैं जो बोल रहा हूँ विश्वास नहीं आए ना तो आप रियालिटी चेक करके आइए और वहां जाइए, वहां एम्प्लॉय को मिलिए और उसको पूछिए कि आप कौन कौन से फील्ड के स्टूडेंट हो, आपका एजुकेशन किस फील्ड में था और आप बैंक में किस तरह से जॉब लिया आपने। हर एक बैंक में, कोई भी गवर्नमेंट बैंक हो दोस्तों, एग्जाम थ्रू ही रिक्रूटमेंट होता है, और 10 एम्प्लॉय होते हैं अगर कोई भी गवर्नमेंट बैंक की ब्रांच पे, तो 10 में से 5 लोग इंजीनियरिंग या साइंस फील्ड वाले अंदर जॉब कर रहे हैं। दोस्तों कल तक जो अपने वेबिनार चल रहे थे अलग अलग स्ट्रीम से, ठीक है, और आज भी है कल भी है, अलग अलग इंजीनियरिंग की स्ट्रीम के स्टूडेंट को हम गाइड कर रहे हैं। तो आज जो ये स्लाइड है वो अभी रिसेंटली 15-20 दिन पहले जो भी बैंकों का जो अपडेटेड शेड्यूल है उसके हिसाब से अभी बनाया हुआ है। हो सकता हो कि कल और परसों की स्लाइड के हिसाब से जो भी ये PPT से वो थोड़ा चेंज होगा, लेकिन ये अपडेटेड, आज अपडेटेड स्लाइड्स दिए हुए स्टूडेंट को। तो दोस्तों अगर मैं गवर्नमेंट बैंक की बात करूं तो पहला नाम आता है SBI का, और SBI जैसी और बहुत सारे बैंक है, हम सारे बैंकों की बात करेंगे, लेकिन एज अ ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल फील्ड की बैंकों में अगर रिक्रूटमेंट नहीं आती तो क्या फर्क पड़ेगा। दोस्तों आप एज ए ग्रेजुएट बैंक में जा सकते हो, और कोई भी बैंक में जाना हो दोस्तों तो दो पोस्ट यहां पे लिखा है, देखिए, एक SBI क्लर्क या तो उसको बोला जाता है असिस्टेंट,
क्लर्क या तो बोला जाता है असिस्टेंट, और दूसरी जो पोस्ट होती है उसको बोला जाता है पीओ या ऑफिसर। कोई भी गवर्नमेंट बैंक में एज ए ग्रेजुएट आपको जाना हो तो आपको दो पोस्ट ऐसी होती है जिसके ऊपर आप एग्जाम दे सकते हो। और ये दोनों एग्जाम जो होती है वो कैसे आती है, किस तरह से आएगी, मैं बता देता हूँ। ये एवरी ईयर जो वैकेंसी आता है ना बैंकों का, वो यहाँ लिखा है दोस्तों। यहाँ पे ये एवरी ईयर इसलिए लिखा है कि लास्ट 7-8 सालों से बैंकों की कोई वैकेंसी जो होती है ना वो रेगुलर कंटिन्यू भरी जाती होती है। दूसरा, पैंडेमिक टाइम में इवन इन 2020 कोई भी बैंक की एग्जाम ऐसी नहीं है जो कैंसिल हुई हो या तो ली नहीं गई हो। बैंकों को इतनी रिक्रूटमेंट की जरूरत है दोस्तों, उसका 3 रीजन है। पहला रीजन कि बैंकों में रिटायरमेंट ही इतना है, आप गवर्नमेंट में जाइए बैंक में अंदर एक बार देखिए एम्प्लॉय कितने रिटायर्ड होते हैं। दूसरा, जितने भी बैंक है वो कंटिन्यू एक्सपांशन करते हैं। इंडिया का ये एक ऐसा सेक्टर है कि जितना आपका इंडिया का चाहे कोई भी एरिया डेवलप होगा पहले वहां जाएगा बैंक। तो दोस्तों रिक्रूटमेंट जो होती है बैंकों की वो कंटिन्यू रहती है। तो दोस्तों अगर SBI में जाना है तो दो पोस्ट ऐसी है जिसके ऊपर आप भले इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हो लेकिन दो पोस्ट की एग्जाम ऐसी है जो आप दे सकते हो। एजुकेशन क्या चाहिए, एनी ग्रेजुएट, मैंने पहले ही बोला आपको इलेक्ट्रिकल साइड पे करना है। आप इलेक्ट्रिकल का तब यूज करना जब आप टेक्निकल में जाओ। यहाँ पे तो एजुकेशन में क्या चाहिए, एनी ग्रेजुएट, यहाँ पे भी क्या चाहिए, एनी ग्रेजुएट। डिक्लेरेशन मंथ अप्रैल मई 2021 और मई जून 2021, मतलब जो लोग इस साल ग्रेजुएट होने जा रहे हैं ठीक है उसके लिए तो इस साल से आप एग्जाम दे सकते हो। भले आपकी अप्रैल मई में फाइनल ईयर की एग्जाम कंप्लीट हुई, रिजल्ट बाकी हो, तो जब भी ये एग्जाम आती है तब फाइनल ईयर के स्टूडेंट को लिखा होता है कि आपका अप्लाई कर सकते हो। तो इस साल जो ग्रेजुएट होने जाने वाले उसके लिए तो ये दोनों एग्जाम अप्रैल मई में या मई जून में इसके फॉर्म आएंगे। उसके बाद उसकी एग्जाम पैटर्न क्या होती है वो लास्ट में मैं डिस्कस करूंगा। दूसरा दोस्तों, ये जो एग्जाम है तो कोई भी बैंक की एग्जाम है तो पहली चीज 100 मार्क या 200 मार्क का एग्जाम है और सब्जेक्ट टोटल 5 है। सब्जेक्ट और एग्जाम के बारे में मैं लास्ट में बात करूंगा दोस्तों, लेकिन पहले तो ये बता देता हूं कि कितनी एग्जाम दे पाओगे। तो SBI में जाने के लिए एक असिस्टेंट और दूसरा ऑफिसर। दोस्तों मैं सैलरी की बात करूं तो असिस्टेंट की भी क्लर्क की भी स्टार्टिंग सैलरी 32,000 है फर्स्ट डे। ये रिवाइज स्केल हुआ है ठीक है, बी का करंट SBI का असिस्टेंट का सैलरी 32,000 है। दोस्तों हम इंजीनियरिंग करने के बाद दो दो साल तीन तीन साल 12,000 15,000 17,000 में जॉब करते रहते हैं और हम ये नहीं सोचते कि इस फील्ड में भी करियर है। और ऑफिसर का स्टार्टिंग सैलरी 54,000 मिनिमम हो चुका है नए रिवाइज शेड्यूल के हिसाब से। सोचो दोस्तों सालाना अगर हमें 6 लाख का भी पैकेज मिलता है उससे भी ज्यादा सैलरी और गवर्नमेंट फील्ड में जॉब है दोस्तों। तो SBI में जाने के लिए एवरी ईयर दो पोस्ट आएगा, एक क्लर्क या असिस्टेंट और दूसरा आएगा ऑफिसर या PO। और एवरी ईयर अप्रैल मई जून में ये फॉर्म आते हैं, उसके एक दो डेढ़ महीने दो महीने बाद उसकी एग्जाम स्टार्ट होती है। ये हो गया SBI का दो एग्जाम। दूसरी बात करूंगा मैं दोस्तों, SBI के अलावा जितनी भी गवर्नमेंट बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा, पंजाब नेशनल बैंक, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ये सारी जितनी भी बैंक है ऐसी 11 बैंक है। अब ये 11 बैंक में जाने के लिए भी दो पोस्ट, सब में पोस्ट का लेवल सेम है, नेम भी सेम है, सैलरी स्ट्रक्चर भी ऑलमोस्ट सेम है, बस एग्जाम अलग अलग आएगी। तो कि IBPS की एग्जाम, तो कि 11 बैंक में अगर आपको जाना है तो एग्जाम एक ही देना है असिस्टेंट का और एक ही देना है ऑफिसर का। पोस्टिंग जो होता है ना वो आपके मेरिट के हिसाब से मिलता है। एक से ज्यादा बैंक होती है तो मेरिट के हिसाब से बैंक मिलेगी आपको। तो IBPS की एग्जाम देनी पड़ेगी अगर आपको बैंक ऑफ बड़ौदा, पंजाब नेशनल बैंक जैसी 11 बैंक में अगर जॉब चाहिए। उसमें भी देखो 11 बैंक है, एवरी ईयर 15,000-20,000 वैकेंसी रेगुलर आता है दोस्तों। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एनी ग्रेजुएट, एनी ग्रेजुएट लिख दिया मतलब परसेंटेज की कोई रिक्वायरमेंट नहीं दोस्तों, ओनली ग्रेजुएशन चाहिए। और ये जो एग्जाम आएगी वो कब आएगी फॉर्म, देखिए एक्सपेक्टेड डिक्लेरेशन मंथ जुलाई, एक्सपेक्टेड डिक्लेरेशन मंथ अगस्त, मतलब जो लोग इस साल ग्रेजुएट होने वाले उसके लिए तो इस साल में ही चांस है। जो नेक्स्ट ईयर ग्रेजुएट होने वाले हैं लेकिन उसको अभी से डिसाइड करना है कि मुझे किस फील्ड में जाना है, ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद मत डिसाइड करो, अभी से डिसाइड करो कि मुझे किस फील्ड में जाना है, उसके लिए अभी से काम करना चालू करो।
तो 100% अच्छा जॉब लेके जाओगे दोस्तों। तो दो SBI का एग्जाम और दो जो होता है वो IBPS का एग्जाम, टोटल एग्जाम हुई चार एवरी ईयर, ये चार एग्जाम हुई, रेगुलर आ सकती है। और ये चारों चार एग्जाम जो है उसका सिलेबस सेम है, टोटल सब्जेक्ट कितने, पांच सब्जेक्ट के बारे में मैं लास्ट में बात कर रहा हूँ। तो चार एग्जाम हो गई, लास्ट में जो SO लिखा होता है ना वो होता है स्पेशलिस्ट ऑफिसर, ये इसके लिए होता है तो कि किसी ने IT इंजीनियरिंग किया है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी, वो लोग SO भी दे सकते हैं। इलेक्ट्रिकल फील्ड में SO की वैकेंसी कम होती है। उसके बाद जिसने लॉ किया हो, जिसने CA किया हो, जिसने MBA फाइनेंस मार्केटिंग किया है, वो स्पेशलिस्ट की दे सकते हैं। बाकी हम लोग ये दो एग्जाम दे सकते हैं। तो टोटल कितनी एग्जाम हुई, चार, दो SBI की, दो IBPS की। एक और गवर्नमेंट बैंकों का प्रकार है दोस्तों, जिसको बोला जाता है ग्रामीण बैंक, RRB रीजनल रूरल बैंक। गुजरात में दो ग्रामीण बैंक है, पूरे इंडिया में 43 के आसपास ग्रामीण बैंक है। अगर ग्रामीण बैंक में भी जाना है तो उसकी भी एवरी ईयर IBPS एग्जाम लेता है, उसमें भी क्लर्क और उसमें भी PO, क्लर्क और असिस्टेंट। दोस्तों बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं कि मैंने जो इंजीनियरिंग किया हुआ है मैं क्लर्क बनूं, अरे मेरे भाई क्लर्क बनना दूसरी बात है, बैंक में जाओ तो सही क्लर्क का जॉब प्रोफाइल क्या है। दुनिया में आधे लोगों को तो पता नहीं क्लर्क कौन है और PO कौन है, हमें सैलरी से मतलब है। दोस्तों IBPS बैंक ऑफ बड़ौदा थ्रू जो भी एग्जाम ली जाती है, RRB ग्रामीण बैंकों की एग्जाम ली जाती है, उसकी भी सैलरी देख लीजिए। IBPS इसमें एक्सपेक्टेड वैकेंसी एवरी ईयर आता है, 8,000 से 10,000 पोस्ट एवरी ईयर पूरे इंडिया में रिक्रूट होता है। एजुकेशन सेम, इसके फॉर्म कब आएंगे, जून जुलाई में दोनों के। तो दोस्तों आपको इस साल की सारी एग्जामों के चांसेस है। जो लोग इस साल थर्ड ईयर में, उसको सेम कैलेंडर आएगा लेकिन अगले साल आएगा, बस फर्क इतना है कि विचार कब से करने का और जाना किस फील्ड में, वो डिसाइड कब करने का। और यहाँ पे भी सैलरी आपको 28 से लेके 33 तक स्टार्टिंग असिस्टेंट में, और ऑफिसर में 48 से लेके 54 तक स्टार्टिंग ऑफिसर के पोस्ट पे। आप किसी भी फील्ड के ग्रेजुएट हो वो मैटर नहीं है, आप बैंकिंग एग्जाम में क्वालिफाई होने चाहिए बस। और कितनी भी बैंक एग्जाम आएगी एक साल में, मैंने 6 तो गिनवाई दी, 2 SBI की, 2 IBPS की, 2 ग्रामीण बैंकों की, 6 एग्जाम होगी, सबका सिलेबस सेम, सब में 5 सब्जेक्ट, तो उससे ज्यादा और तो क्या चाहिए दोस्तों। इसके अलावा RBI में जाने के लिए भी अलग से एग्जाम आएगा, उसमें भी असिस्टेंट और उसमें भी ऑफिसर की पोस्ट आएगी, वहां पे भी सिलेबस क्या है सेम, वहां पे भी 5 सब्जेक्ट, वहां पे भी 2 एग्जाम। कोई भी बैंक में अगर आपको जाना है तो 2 एग्जाम देना पड़ता है, एक प्रिलिमिनरी एग्जाम, एक मेंस एग्जाम। लेकिन प्रिलिम हो या मेंस हो, सब में सिलेबस सेम है, सब्जेक्ट टोटल 5। ये हो गई 6 एग्जाम दोस्तों। अब बात करता हूं इंश्योरेंस। दोस्तों इंश्योरेंस की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में बहुत सारी गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनी ऐसी है जिसका जो एग्जाम है, अब जैसे बैंक में आप जाते हो तो एग्जाम देके जॉब लेते हो, तो आप अगर कभी पहले एक बार ये तो सोचो कि हम कभी LIC के अंदर गए, हम कभी गवर्नमेंट की दूसरी इंश्योरेंस कंपनियां है उसके अंदर गए कभी, न्यू इंडिया इंश्योरेंस, ओरिएंटल इंश्योरेंस, यूनाइटेड इंश्योरेंस, ऐसी गवर्नमेंट की 4 से 5 और इंश्योरेंस कंपनियां हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट को इंश्योरेंस का नाम सुन के ऐसा लगता है कि पॉलिसी बेचने जाने का, दोस्तों ये पॉलिसी बेचने वाली जॉब नहीं है। पॉलिसी कौन बेचता है, एजेंट बेचता है, और हम एज अ असिस्टेंट और एज अ ऑफिसर बैंक में, एज अ एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में परमानेंट जॉब में जा रहे हैं। तो इंश्योरेंस में भी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एनी ग्रेजुएट। और हर साल इंश्योरेंस फील्ड में 4 से 5 कंपनियां है, उसकी भी 3 से 4 एग्जाम आएंगे, सैलरी भी सेम है, बैंक के बराबर ही है, सिलेबस भी सेम है। इंश्योरेंस की एवरी ईयर 3 से 4 एग्जाम आएगी, जिसका सिलेबस बैंक का जो सिलेबस है वो सेम टू सेम है, कोई चेंज नहीं, सिर्फ फर्क होता है सब्जेक्ट के मार्क्स। सब्जेक्ट सेम, टोटल सब्जेक्ट कितने, 5, चाहे SBI की एग्जाम हो, IBPS की हो या इंश्योरेंस की हो, टोटल सब्जेक्ट 5। दोस्तों एक साल में बैंकिंग की 6 से 7 एग्जाम और इंश्योरेंस की 3 से 4 एग्जाम, एक साल में गवर्नमेंट बैंक और इंश्योरेंस फील्ड में अगर आपको जॉब पे, अगर आपको सिलेक्शन में जाना है तो एक साल में आपको 9 से 10 चांस मिलेंगे। और टाइम कितना चाहिए इस फील्ड में अगर जाना है तो 6 महीने से लेके 1 साल का अच्छी तरह से अगर टाइम दे दिया आपके कॉलेज के दौरान या तो कॉलेज के शेड्यूल के बाद, जितना जल्दी आप इसके लिए जितना ज्यादा टाइम देते हो
उतना ये गवर्नमेंट एग्जाम और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में फायदा होता है। और पांच सब्जेक्ट तैयार करने, दोस्तों ये सब्जेक्ट आप सब पढ़ चुके हैं, इसमें से आधे या 70% सब्जेक्ट तो आप पढ़ चुके हैं। बस आज हम ऐसी जॉबों की बात कर रहे हैं जो 6 महीना 1 साल में आप अच्छा अगर कमिटमेंट के साथ टाइम देते हो तो 100% आप ये जॉब है ना आप कल लग सकते हो। लेकिन थोड़ा विश्वास बिठाना पड़ेगा दोस्तों कि मैं इंजीनियर हूं, नो डाउट है मैं भी हूं, लेकिन दोस्तों अगर टेक्निकल फील्ड से ज्यादा जनरल फील्ड में अगर अपॉर्चुनिटी आएगी तो हमें एज ए ग्रेजुएट सोचने का है। तो दोस्तों 8 से 10 एग्जाम बैंकिंग और इंश्योरेंस फील्ड की सब में ग्रेजुएशन चाहिए, और एवरी ईयर अप्रैल में से सारे फॉर्म आना स्टार्ट होते हैं और दिसंबर तक हर साल हर 1.5-2 महीने में कोई ना कोई एग्जाम आएगी। दोस्तों पहली नहीं निकली तो कोई बात नहीं, दूसरी निकल जाएगी, दूसरी नहीं निकली तो तीसरी निकल जाएगी, 1 साल में 10 चांस मिलते हैं दोस्तों। तो अगर अच्छे इंटरेस्ट के साथ अगर एग्जाम दोगे और अच्छे इंटरेस्ट के साथ सब्जेक्ट तैयार किए होंगे तो मैं नहीं मानता हूं कि एग्जाम नहीं निकलेगी। अब बात करता हूं मैं सब्जेक्ट की दोस्तों, सब्जेक्ट कौन कौन से, चाहे SBI की एग्जाम हो, IBPS की हो, RRB की हो, RBI की हो, LIC की हो या इंश्योरेंस की हो, बस एग्जाम के सब्जेक्ट के मार्क्स अलग अलग होते हैं, बाकी सबके लिए टोटल सब्जेक्ट 5। देखिए यहां मैंने नाम लिखे, पहला सब्जेक्ट क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मतलब मैथ्स। अब इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है मैथ्स में तो मास्टर होते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मास्टरी वाला मैथ्स नहीं चाहिए, यहाँ 10वीं तक का मैथ्स आता है। बस आपने जब पढ़ा था तब अलग मेथड से पढ़ा था, बस अब जो एग्जाम आएगी उसमें स्पीड से करना है, अलग मेथड से करना है, वही सीखने की जरूरत है। दूसरा सब्जेक्ट रीजनिंग, एक लॉजिकल सब्जेक्ट है, आप जगह अगर गैट देंगे गैट तो भी आपका एप्टीट्यूड पूछा जाता है, तो ये रीजनिंग भी एक वन टाइप ऑफ एप्टीट्यूड का पार्ट है। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें 15 से 20 चैप्टर है, और 10वीं स्टैंडर्ड का स्टूडेंट भी अगर इसको अगर पढ़े तो वो भी समझ सकता है, तो आप तो इंजीनियर हो। तो कितने सब्जेक्ट हो गए, 2। तीसरा सब्जेक्ट इंग्लिश, अब बहुत सारे स्टूडेंट को यहाँ पे यही होता है कि मेरी अगर दुनिया लूटी हुई है तो वो इंग्लिश की वजह से लूटी हुई। दोस्तों यहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस दे देता हूँ, और वैसे भी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है तो आप इंग्लिश मीडियम में ही पढ़ाई करते होते, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट को एक डाउट होता है कि हम इंग्लिश में पढ़ तो लेते हैं, परसेंटेज भी आ जाता है, सब आ जाता है, लेकिन बोलना नहीं आता है। तो दोस्तों आप एक एक्सपीरियंस कर लीजिए, गवर्नमेंट बैंक में अंदर जाइए, एम्प्लॉय को मिलिए, उससे बात करिए और चेक करिए वो कौन सी भाषा में बात करते हैं। दोस्तों हिंदी और गुजराती में बात करते हैं, वो भी इंग्लिश में बात नहीं करते, तो इंग्लिश बैंक में जाने के लिए इंग्लिश बोलना आना जरूरी नहीं है, सिर्फ समझना आना जरूरी है। तो 3 सब्जेक्ट हो गए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश। चौथा कंप्यूटर, 10वीं स्टैंडर्ड तक का जो बेसिक कंप्यूटर आया होता है हमारे एग्जाम स्टडी में वो यहाँ पूछा जाता है। और दूसरा यहाँ पे ये नहीं पूछा जाएगा कि बैंक के अंदर जाके कौन से सॉफ्टवेयर यूज करना है, क्या काम करना है, वो तो अंदर जाके ट्रेनिंग दिया जाएगा, बस आपको ये कॉमन सब्जेक्ट है उसकी एग्जाम क्वालिफाई करना है, और 10वीं तक का कंप्यूटर पूछा जाता है। और 5वां सब्जेक्ट जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस मतलब यहाँ पे जनरल नॉलेज नहीं, यहाँ पे क्या होगा जब भी आपकी बैंक की एग्जाम होती है तो बैंक की एग्जाम में लास्ट 4 से 5 महीने का करंट न्यूज पूछा जाता है, करंट अफेयर्स पूछी जाती है, चाहे नेशनल लेवल का हो, स्टेट लेवल का हो, स्पोर्ट का हो, या कोई भी अच्छे फील्ड के जो न्यूज होते हैं ना वो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों कितने सब्जेक्ट हो गए, 5, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इंग्लिश, कंप्यूटर और जनरल अवेयरनेस। दोस्तों पूरे साल में जितनी भी बैंक की एग्जाम आएगी सारे बैंकों की एग्जाम के सब्जेक्ट पास, फर्क इतना रहेगा कि हर एक एग्जाम में सब्जेक्ट का वेटेज जो है ना वो अलग अलग होता है, बाकी सब कुछ सेम, असिस्टेंट की हो या ऑफिसर की एग्जाम हो सब्जेक्ट सेम है, मेन फर्क है लेवल का। तो हम जब सब्जेक्ट तैयार कर रहे होते तब हमें सारे सब्जेक्ट इस लेवल पे तैयार करने होते, चाहे ऑफिसर की एग्जाम आए या असिस्टेंट की आए, कभी भी कोई दिक्कत नहीं आए। तो ये हो गए सब्जेक्ट। और दूसरा दोस्तों हर साल बैंकों की कम से कम 25,000 से लेकर 30,000 तो पोस्ट रेगुलर रिक्रूट हो रहा है, कोरोना में भी इतना रिक्रूट हुआ है, सैलरी नहीं बोल रहा हूं, नंबर ऑफ पोस्ट कितनी रिक्रूट होती है उसकी बात कर रहा हूं दोस्तों। तो दोस्तों बस फर्क इतना है कि कब हम सोचना स्टार्ट करें, और दूसरा एक बार सोच लिया तो 6 महीना और 1 साल अच्छी तरह से अगर इस फील्ड में दिया तो मैं नहीं चाहता हूं कि ये कोई भी एग्जाम ऐसी है जो आपसे नहीं निकले। तो बैंकिंग का दोस्तों मैंने बात किया, और आज हम कुछ सारी बैंक शेड्यूल की बात कर रहे हैं जो सारी एग्जाम्स
ठीक है, जो आप 6 महीने की 1 साल का अगर अच्छा टाइम पीरियड दो तो 100% वो एग्जाम निकल जाए आपके लिए। अब आगे बढ़ते दोस्तों, गुजरात गवर्नमेंट की बात करता हूं। मैंने पहले बात किया बैंकिंग का, उसका एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं। बैंकिंग की 1 साल में इंश्योरेंस मिला के 8 से 10 एग्जाम आएगी, टोटल सब्जेक्ट 5, ठीक है। हर साल अप्रैल मई से सारे एग्जाम स्टार्ट होती है, दिसंबर तक आप दे सकते हो। इस साल जो ग्रेजुएट होने जा रहे हैं सारे लोग एग्जाम दे सकते हैं, अगले साल अगर कोई ग्रेजुएट होने जा रहा है तो अगले साल, लेकिन विचार अभी से करने का है। अब बात कर रहा हूं गुजरात गवर्नमेंट की दोस्तों, तो गुजरात बैंकों में सारी एग्जाम ग्रेजुएशन के लास्ट सेमेस्टर की एग्जाम चलती हो उसके बाद दे सकते हो, जबकि गुजरात गवर्नमेंट में ऐसा है कि 12वीं के ऊपर भी जॉब आती है और ग्रेजुएट के ऊपर भी जॉब आती है। तो आप 12वीं के ऊपर तो आप थर्ड ईयर फोर्थ ईयर के स्टूडेंट हो तो वो तो कभी भी दे सकते हो। कुछ गुजरात गवर्नमेंट की जॉब ऐसी है जो 12वीं के ऊपर आती है, देखिए मैं बता रहा हूं। तो उसमें तो आपने नाम सुने होते हैं तलाटी, गुजरात गवर्नमेंट में अलग अलग डिपार्टमेंट में क्लरिकल लेवल की जॉब होती है, ठीक है। उसके बाद 2 टाइप के तलाटी होते, एक जो आपके गाँव या कहां पे भी आते होते वो तलाटी होते, और एक जमीन महसूल में जो काम करते होते वो रेवेन्यू तलाटी होते। उसके बाद पुलिस डिपार्टमेंट का अगर स्टार्टिंग देखो कि पहली पोस्ट कौन सी होती है तो कांस्टेबल की। अब कोई स्टूडेंट को तो कांस्टेबल का नाम सुन के ऐसा लगता है मैं थोड़ी कांस्टेबल बनू, मेरे भाई कांस्टेबल बनना नहीं बनना बात की बात है, लेकिन एक बार फॉर्म भर के गुजरात में जो एग्जाम होती है, सारे लोगों की जो कॉम्पिटिशन होती है, एग्जाम देने एक बार जाओ तो सही और एक बार कांस्टेबल बन के बताओ। हार्ड नहीं है लेकिन बन के बताओ, उसके बाद डिसाइड करो कि मुझे कांस्टेबल नहीं बनना है, क्योंकि कांस्टेबल की सैलरी भी 20,000 है दोस्तों, देखिए यहाँ पे, और हम 12,000-15,000 में दो दो साल जॉब करते रहते हैं। कांस्टेबल के बाद ऊपर ग्रेजुएट के ऊपर पीएसआई की पोस्ट आती है, बताऊंगा अभी मैं। रेवेन्यू तलाटी गुजरात के अलग अलग कलेक्टर कचेरी, मामलतदार कचेरी, रोजगार भवन, अलग अलग जो डिपार्टमेंट है वहां पे बिन सचिवालय क्लर्क होते हैं। तो ये 4 से 5 पोस्ट ऐसी है जो 12वीं के ऊपर आती है दोस्तों, और ये हर 1 साल 6 महीने पे कोई ना कोई जॉब आती रहेगी। ये 12वीं के ऊपर जॉब है गुजरात गवर्नमेंट की। अब यहाँ पे क्या है तो कि जितनी भी 12वीं के ऊपर जॉब है दोस्तों, हर एक जॉब के लिए सिलेबस के सब्जेक्ट सेम है। बैंक में जैसे सब्जेक्ट सेम है, सब्जेक्ट के मार्क्स अलग अलग है, यहाँ पे भी सेम है कि सब्जेक्ट जो है ना नेम वो सारे सेम है, लेकिन कोई 100 मार्क का पेपर, कोई 200 मार्क का पेपर, ऐसा 12वीं लेवल पे। सब्जेक्ट लास्ट में मैं बात करूंगा कि 12वीं लेवल की कोई भी एग्जाम होगी तो 100 या 200 मार्क का पेपर होगा, सब्जेक्ट सब में सेम, बस सब्जेक्ट के वेरिएशन मार्क्स जो है ना वो अलग अलग होते। तो कि ये 12वीं ऊपर जॉब है दोस्तों। अब बात कर रहा हूं ग्रेजुएट के ऊपर दोस्तों, ग्रेजुएट के ऊपर कांस्टेबल की जॉब है ना वो 12वीं के ऊपर आती है, पीएसआई और एएसआई की जॉब है ना वो ग्रेजुएट के ऊपर आती है। और सबसे बड़ी बात, आप भले अभी ग्रेजुएट के अभी फाइनल ईयर के स्टूडेंट है, आप ये एग्जाम अभी पीएसआई और एएसआई की गुजरात में अभी नोटिफिकेशन आई हुई है, उसके फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उसको वो लोग ये अप्लाई नहीं कर पाएंगे, उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद ही वो पीएसआई और एएसआई की दे सकते हो, बैंक में आप दे सकते हो, यहाँ पे ग्रेजुएशन कंप्लीट होना जरूरी है। भले आप नहीं दे पाओ लेकिन आपके साथ बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं जिसको पता नहीं होता है कि गवर्नमेंट फील्ड में ऐसे जा सकते हैं, उनको आप बताइए, और आप जब एलिजिबल हो जाओ तब आपके लिए भी ये जॉब है। तो 12वीं के ऊपर और ग्रेजुएट के ऊपर पीएसआई एएसआई, उसके ऊपर आता है पीआई। अगर आप पीआई की एग्जाम देना चाहते हो तो भी वो रेगुलर एग्जाम आती है। देखिए दोस्तों सैलरी भी यहाँ पे देखिए 20,000 से लेके 38,000। उसके बाद गुजरात गवर्नमेंट में जीपीएससी की अगर मैं बात करूं दोस्तों, हर एक स्टूडेंट ने जीपीएससी का नाम सुना होता है, लेकिन जीपीएससी के अलग अलग पोस्ट है, जैसे पीएसआई एएसआई है ना तो वो पुलिस डिपार्टमेंट की बोर्ड भर्ती करता है, जबकि पीआई है नायब मामलतदार, डेप्यूटी सेक्शन ऑफिसर, राज्य व्यय निरीक्षक, जीपीएससी क्लास 1-2, मतलब गुजरात गवर्नमेंट के जो टॉप लेवल के ऑफिसर्स होते हैं ना, जो टॉप लेवल की रिक्रूटमेंट होती है वो सब जीपीएससी की रिक्रूटमेंट से जाते हैं। डेप्यूटी कलेक्टर, डीवाईएसपी, मामलतदार, तालुका विकास अधिकारी, ये जितने भी गुजरात गवर्नमेंट की क्लास 1 और क्लास 2 पोस्ट है वो जीपीएससी के थ्रू भरा जाता है, और ये नायब मामलतदार, राज्य व्यय निरीक्षक, ये सारे जीपीएससी की पोस्ट है। एजुकेशन क्या चाहिए दोस्तों? ग्रेजुएट, इंजीनियरिंग नहीं चाहिए उनको, ग्रेजुएट चाहिए और उनकी एग्जाम में पास होने चाहिए। जैसे मैंने बोला 12वीं के ऊपर जो एग्जाम आती है उसका 100 या 200 मार्क का पेपर होता है, जब ग्रेजुएट के ऊपर कोई भी एग्जाम आएगी गुजरात गवर्नमेंट की आएगी
तो यहाँ 300 मार्क, 400 मार्क, 500 मार्क, 700 मार्क और 900 मार्क तक की एग्जाम आएगी। एग्जाम कौन सी है उसके ऊपर डिपेंड है, लेकिन सब्जेक्ट तो मैंने वही बोला कि गुजरात गवर्नमेंट की कोई भी एग्जाम आएगी सब्जेक्ट जो होते हैं वो सेम है, सब्जेक्ट का वेटेज, सब्जेक्ट का मार्क्स अलग अलग है। जैसे बैंकिंग एग्जाम में सब में सब्जेक्ट सेम है, वैसे गुजरात गवर्नमेंट की एग्जाम में सब्जेक्ट के नाम सेम है, लेवल फलक होता है। बारहवीं की एग्जाम होती है उसका लेवल थोड़ा कम होगा, और ग्रेजुएट की एग्जाम होगी उसका लेवल थोड़ा ज्यादा होगा। दूसरा, ये सारी एग्जाम एवरी ईयर आता है, नायब मामलतदार, जीपीएससी 1-2, बस हमें कब से इस फील्ड में जाने का विचार करना है वो सोचने का। यहाँ पे भी ग्रेजुएट कोई परसेंटेज नहीं चाहिए, और 2021-22 में तो इतनी सारी गवर्नमेंट जॉब आ रही है दोस्तों, बहुत सारे का फॉर्म चल रहा है, ठीक है, आगे जाके बहुत सारी एग्जाम आएगी, बस हमें किस फील्ड में जाना है ना वो आज ही सोच लेने का। मैं ये नहीं बोलने आया हूँ कि प्राइवेट में मत जाओ, कोई कंपनी में मत जाओ, जाओ, लेकिन ऐसी जॉब मिलनी चाहिए जो आपकी एजुकेशन को सेटिस्फाइड करे। अब ये जो गुजरात गवर्नमेंट की जॉब है, चाहे बारहवीं की हो या ग्रेजुएट की, उसके सब्जेक्ट कौन कौन से देखिए, बढ़िया पंद्रह से सोलह सब्जेक्ट आते हैं, और ये सारे सब्जेक्ट हम सिक्स स्टैंडर्ड से लेकर टेंथ स्टैंडर्ड तक पढ़ चुके हैं दोस्तों। सोचिए तब अगर पता होता तो आज से हमें दौड़ना नहीं पड़ता। जीपीएससी 1-2, नायब मामलतदार, पीआई, पीएसआई, एएसआई, कांस्टेबल, ये सब फील्ड में जाने के लिए भले सो पेपर का मार्क्स अलग अलग है, 100 मार्क, 200 मार्क, 300 मार्क, ठीक है, लेकिन सब्जेक्ट कितने, तो कि ये सामान्य ज्ञान के सारे सब्जेक्ट, गुजरात का इतिहास, गुजरात की भूगोल, भारत, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, भारत की इतिहास, भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की भूगोल, पंचायती राज, वर्तमान मतलब करंट अफेयर्स, तार्किक कसौटी मतलब रीजनिंग, अंकगणित मतलब मैथ्स, गुजराती साहित्य, संस्कृति हमारी, गुजराती व्याकरण, अंग्रेजी मतलब ग्रामर और कंप्यूटर, ऐसे 15 से 16 सब्जेक्ट है जो गुजरात गवर्नमेंट के एग्जाम में आता है। और कोई सोचेगा 15-16 सब्जेक्ट, दोस्त मेरा आपको आंसर ये है, हर एक सेमेस्टर में 6-7 सब्जेक्ट होते हैं, और हर एक सेमेस्टर में एक एक सब्जेक्ट की प्रैक्टिकल के साथ 100-100 मार्क की एग्जाम देते हो, और ऐसे 8 सेमेस्टर में डिग्री लेते हो, तो गवर्नमेंट जॉब में जाने के लिए 15 सब्जेक्ट या 16 सब्जेक्ट कुछ भी नहीं है दोस्त, बस मेहनत करने की जरूरत है और हमें उसके लिए एक रास्ता बनाने की जरूरत है। तो दोस्तों मैंने बैंकों की बात की, बैंकों में ग्रेजुएशन के लास्ट सेमेस्टर की एग्जाम अगर चल रही तो भी बैंकों के एग्जाम के फॉर्म भर सकते हो, उसमें 5 सब्जेक्ट, एक साल में 8-10 बैंकों की एग्जाम आएगी। गुजरात सरकार की बात करूं तो 12वीं लेवल और ग्रेजुएट लेवल पे दो लेवल पे एग्जाम आती है, और दोनों लेवल पे आप जब भी आप एलिजिबल हो दे सकते हो, और उसमें कोई भी एग्जाम आएगी तो 15-16 सब्जेक्ट। अब दोस्तों मैं ओवरव्यू करवा रहा हूँ, हमारे पास टाइम लिमिटेड होता है इसलिए एग्जाम वाइज सिलेबस नहीं बता रहा हूँ, कॉमन सब्जेक्ट के लिए कॉमन सब्जेक्ट और चैप्टर के नाम बोल रहा हूँ, आगे जाके आपको कोई भी डिटेल की जरूरत होगी तो कॉलेज है ही, जब भी हमें बुलाएंगे वापस आपको कभी भी गाइडेंस की जरूरत पड़ेगी हम 100% हाजिर रहेंगे। अब बात करता हूं मैं दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट की एसएससी। दोस्तों हम कभी वो डिपार्टमेंट में जाते ही नहीं है, बाहर से निकल जाते हैं, कभी एक बार सोचे तो सही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में अंदर जाके ऑफिसर को मिलके कभी पूछिए कि आपने जो ये जॉब लिया हुआ है वो आपने कौन से एजुकेशन के बाद लिया है, और ये जॉब में जाने के लिए मुझे क्या मेहनत करना पड़ेगा, उससे ज्यादा अच्छा गाइडेंस कोई नहीं देगा। हम जो गाइडेंस लेते हैं ना वो आजू बाजू वाले से लेते हैं जिनको पता ही नहीं है एसएससी क्या है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट है उसमें 3 लेवल की रिक्रूटमेंट करते हैं, असिस्टेंट क्लर्क और इंस्पेक्टर लेवल की पोस्ट, बैंकों में ऑफिसर बोला जाता है, जबकि एसएससी मतलब स्टाफ सिलेक्शन कमीशन सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी एग्जाम्स लेते हैं उसमें जो ऑफिसर लेवल की पोस्ट होती है उसको बोला जाता है इंस्पेक्टर लेवल की पोस्ट। सोचो तो सही, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर, जीएसटी इंस्पेक्टर, उसके बाद आपको शायद पता हो और अभी भी चल रहा है दोस्तों कोई भी इन्वेस्टिगेशन चलता है ना, तो आप सोचिए वो ऑफिसर कहां से रिक्रूट होते हैं, वो कैसे इस पोस्ट पे पहुंचे हैं। आज से 5-7 महीने पहले एक बहुत चर्चित केस था, सुशांत सिंह राजपूत केस, दोस्तों उसका पहला इन्वेस्टिगेशन किसने चालू किया, सीबीआई, उसके बाद दूसरा किसने किया,
तो के दोस्तों ड्रग्स कनेक्शन जो थे उसका नारकोटिक्स ब्यूरो ने किया, तो उसके इंस्पेक्टर की भर्ती कहां से होती? इधर से होती, एसएससी से होती दोस्तों। एसएससी सेंट्रल गवर्नमेंट के 15 से 20 डिपार्टमेंट ऐसे जिसमें 3 लेवल की रिक्रूटमेंट करते हैं, एक दसवीं के ऊपर, एक बारहवीं के ऊपर और एक ग्रेजुएट के ऊपर। अब दसवीं के ऊपर तो हमें अभी तक पता ही नहीं होता कि ऐसी जॉब आती दोस्तों, सब जॉब आ रही है लेकिन हमें पता नहीं है। लोग गवर्नमेंट जॉब ले ही रहे लेकिन हमारे पास शायद हो सकता है इंफॉर्मेशन का लैक है। तो एसएससी, उसके बाद रेलवे दोस्तों, अगर आप पोस्ट ऑफिस में जाना चाहते हो तो भी एसएससी का सिलेबस, रेलवे में जाते हो तो भी एसएससी का सिलेबस, मतलब एसएससी के जो सब्जेक्ट है वो अगर चालू, अगर आपने तैयार कर लिए तो आप रेलवे, पोस्ट ऑफिस, एसएससी के अलग अलग जो मैंने डिपार्टमेंट बोला वो सारे डिपार्टमेंट के आप एग्जाम के लिए सारे सब्जेक्ट सेम है। अब रेलवे में दोस्तों टिकट बारे पे जो असिस्टेंट बैठा है ना वो 12वीं के ऊपर एग्जाम दिया हुआ है और उसकी सैलरी स्टार्टिंग 28,000 है दोस्तों, और हम 12-15 हजार में 3-3 साल जॉब करते होते इंजीनियर बन के दोस्तों। और रेलवे में हम कभी जाए तो सही, एक बार पूछिए को तो सही कि इस फील्ड में जाने के लिए मुझे क्या मेहनत करना पड़ेगा, क्या टाइम देना पड़ेगा और कितने सब्जेक्ट तैयार करने पड़ेंगे दोस्तों। असिस्टेंट से लेकर टीसी, जब आप टिकट नहीं लिए होते, सबको लेना ही चाहिए, अगर नहीं लिए होते, अगर टीसी अगर आपको चेक करने आएगा ना, उसको कभी इसका एजुकेशन पूछ लिया करिए। वो इंजीनियर भी हो सकता है, वो साइंस का स्टूडेंट भी है, वो कॉमर्स का स्टूडेंट भी हो सकता है, लेकिन उसने उसका फील्ड छोड़ के उसने ग्रेजुएट लेवल पे जो भी भर्ती आती है, 12वीं लेवल पे जो भर्ती आती है उसको दिया हुआ है। रेलवे दोस्तों हर 1-1.5 साल में इतनी सारे रिक्रूटमेंट करती है। 2019 में फॉर्म भरे थे जो स्टूडेंट रहा, उसका एग्जाम चल रहा है, हम जा सकते हैं। और दूसरा, एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर रेलवे के अंदर जेई की वैकेंसी आती है, जूनियर इंजीनियर की, आप एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बन के भी दे सकते हो। उसके बाद अगर मैं जीपीएससी की बात करूं दोस्तों, एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर आप डीजीवीसीएल, एमजीवीसीएल, पीजीवीसीएल, यूजीवीसीएल, गेट, जेटको, ये सारे जो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट की पोस्ट है उसमें भी आप जूनियर इंजीनियर के रूप में जा सकते हो। उसके बाद आप जीपीएससी क्लास 1-2 में असिस्टेंट इंजीनियर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, उसके बाद आप अलग अलग अपने फील्ड की जीपीएससी की जब एग्जाम आएगी तब भी आप जा सकते हो। बस ये है कि एज ए ग्रेजुएट या टेक्निकल फील्ड में गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहते हो तो ये सारे एग्जाम, और जब आप टेक्निकल फील्ड में भी जाओगे तब भी आपके पास सब्जेक्ट तो कॉमन के भी होंगे और आपके टेक्निकल के भी होंगे। कॉमन के सब्जेक्ट सामान्य ज्ञान के हो, या बैंकिंग में जाओ तो बैंकिंग के, और एसएससी में जाओ तो एसएससी, और रेलवे का सिलेबस यहाँ डिक्लेयर कराओ। देखिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग, इंग्लिश, कोई कोई एग्जाम में एसएससी में कंप्यूटर होता है, ठीक है, कोई कोई एग्जाम में नहीं होता है, और यहाँ जनरल अवेयरनेस, मतलब यहाँ जीके आता है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सब आता है। रेलवे की एग्जाम में 3 सब्जेक्ट, लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और जनरल नॉलेज। अब कोई स्टूडेंट इसमें पढ़ के ऐसा लगता होगा कि सर बैंक में भी यही सब्जेक्ट थे, रेलवे में भी यही है, एसएससी में भी यही है, और गुजरात गवर्नमेंट में भी कुछ नाम ऐसे थे, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, ऐसा था। दोस्तों सब्जेक्ट के नाम सेम है, उसके कंटेंट अलग अलग। इसका मतलब ऐसा नहीं सोचना है कि आज हमें गाइडेंस मिला हुआ है तो आज के बाद एक भी गवर्नमेंट जॉब छूटा तो मेरा नाम नहीं, ऐसा नहीं करना। जिस फील्ड में जाना है उसके ही सब्जेक्ट तैयार करो। बैंकिंग में जाना है तो बैंकिंग के सब्जेक्ट, गुजरात गवर्नमेंट में जाना है तो गुजरात गवर्नमेंट के सब्जेक्ट, और सेंट्रल गवर्नमेंट में एसएससी और रेलवे जाना है तो उनके ही सब्जेक्ट तैयार करो। 100% आउटपुट मिलेगा, बस मेहनत करने की जरूरत है, और उतना मेहनत नहीं की। ये मैंने जितनी भी जॉब बताई, चाहे बैंकिंग की हो, गुजरात गवर्नमेंट की हो, एसएससी की हो, रेलवे की हो, 6 महीने से लेके 1 साल अगर अच्छी तरह से इंटरेस्ट के साथ दिया, कोई ना कोई गवर्नमेंट एग्जाम निकल जाता है दोस्तों। और हर साल, और दोस्तों आज मैं कुछ आपको वेबसाइट भी बताऊंगा कि कौन कौन सी वेबसाइट ऐसी है जिसके ऊपर आप ये जॉब के बारे में इंफॉर्मेशन ले पाओगे, कब वैकेंसी आती है, कब उसके फॉर्म भरे जाते हैं, उसका सिलेबस पैटर्न क्या है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। बस विचार ये करो कि कब से इस फील्ड में जाना है अगर, तो उसके सब्जेक्ट हम जब ग्रेजुएट हो जाए तब तक हमारे हो जाने चाहिए, फिर डायरेक्ट एग्जाम देने का। कोई स्टूडेंट डेट की एग्जाम देते हैं, डेट से डेढ़ डेढ़ साल मेहनत करते होते और फिर छोड़ देते, अब नहीं करने का। दोस्तों वहां पे वो मास्टर के लिए एंट्रेंस एग्जाम है, और ये डायरेक्ट गेट से भी इसका लेवल आधा भी नहीं होता है कुछ एग्जामों का, सारे का नहीं बात कर रहा हूं, और डायरेक्ट जॉब मिल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों हर एक एग्जाम
बहुत अच्छी तरह से रेगुलर गवर्नमेंट ले रहा है, बस हमें फर्क है कब से सोचने में। अब मैं दोस्तों कुछ ऐसी चीजें बताने जा रहा हूं, कॉलेज के लिए भी मैं कुछ ऐसी चीजें आपको शेयर कर रहा हूं कि कल मुझे एक विचार ऐसा आया कि हमारे 3-4 दिन से वेबिनार चल रहे, आपको अभी लास्ट में मैं कुछ वेबसाइटें भी शेयर करूंगा स्टूडेंट को कि किस वेबसाइट से आप जा सकते हो, लेकिन मुझे इनवाइट किया हुआ है तो दोस्तों मुझे भी अगर बता के कुछ चीजों की खुशी होगी कि हमने कुछ एक लास्ट 2-3 साल का डेटा देखा मैंने, हम बहुत सारे स्टूडेंट को गाइड कर रहे हैं इस फील्ड में कैसे स्टूडेंट जॉब ले सकते हैं, उसके लिए स्टूडेंट बहुत सारे स्टूडेंट को गाइड कर रहे हैं। लेकिन मुझे बताते हुए बहुत खुशी की बात है दोस्तों कि लास्ट हमने हर एक कॉलेज का अलग अलग डेटा तैयार किया है कि एसएन पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड रिसर्च सेंटर के ऐसे कितने स्टूडेंट है लास्ट 2 सालों में कि जो हमारे पास गाइडेंस लेने आए हो और हमें हमारे पास कुछ ना कुछ लेके गए हो और कुछ ना कुछ कोई ना कोई गवर्नमेंट जॉब में हो, ऐसा डेटा मैंने हमारे डिपार्टमेंट में से निकाला। तो दोस्तों लास्ट 2 साल की बात करूं, वैसे तो 10 साल का अगर डेटा निकालूंगा तो बहुत सारे स्टूडेंट हमें मिलेंगे, लेकिन अगर लास्ट 2-3 सालों की मैं बात करूं दोस्तों तो कुछ स्टूडेंट का मैं यहाँ पे डेटा शेयर कर रहा हूँ, उनकी कौन सी जगह पे वो जॉब कर रहे, जो आज मुझे भी खुशी है कि मैं कुछ कर पाया हूँ और कॉलेज को मैं आज वो डेटा शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, कि वो स्टूडेंट आज अच्छी जॉब पे है। वो कौन कौन से डिपार्टमेंट के, वो अगर कॉलेज को और डिटेल में चाहिए होगा तो 100% हमारा डिपार्टमेंट उनको प्रोवाइड करेगा कि वो कौन से स्ट्रीम से थे। अभी मैं सिर्फ ये आपको डेटा शेयर कर रहा हूँ कि वो एसएन पटेल कॉलेज के स्टूडेंट है और वो आज गवर्नमेंट जॉब में लास्ट 2-3 साल में, और इसको हम अगर कॉलेज में बुला के भी फैसिलिटेट करना चाहते होंगे तो वो स्टूडेंट आज कॉलेज के लिए अगर एज अ गवर्नमेंट जॉब में प्लेसमेंट हुए तो वो कॉलेज की के लिए भी बहुत अच्छी बात होगी। दोस्तों ये रिंकेश चौधरी और ये अभी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में है, इसकी स्ट्रीम में आपको अगर कॉलेज को चाहिए होगा कि ये कौन से इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल या कंप्यूटर या किसी भी फील्ड के, तो हम अगर डिटेल में डेटा चाहिए होगा तो हम उसको प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों ये बहुत बड़ी बात है, हमारे कॉलेज के स्टूडेंट है इंजीनियरिंग के बाद भी आज वो गवर्नमेंट जॉब में है, ठीक है, और अच्छी तरह से उसका करियर आज सेट है, रिंकेश चौधरी। दोस्तों इस स्टूडेंट की मैं बात करूं तो उसका 2 बैंक अलग अलग फील्ड में सिलेक्शन आया था, ठीक है। अब दूसरा मैं नाम यहाँ पे दे रहा हूँ हिनल चौधरी, दोस्तों देना गुजरात ग्रामीण बैंक, अभी ये बड़ौदा गुजरात ग्रामीण बैंक हो गया है, ठीक है, ये गवर्नमेंट बैंक में अभी एज अ ग्रामीण बैंक में जॉब कर रहे, ठीक है, हमारे एस एन पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी और रिसर्च सेंटर के स्टूडेंट है ये। उसके बाद हार्दिक पटेल बैंक ऑफ बड़ौदा, हो सकता है इसमें से कुछ हमारे प्रोफेसर या कुछ जो मैनेजमेंट है वो उनको पहचानते भी हो। हार्दिक पटेल बैंक ऑफ बड़ौदा में आज गवर्नमेंट जॉब में है, जो लास्ट 2-3 सालों से हमारे टच में जो आपके स्टूडेंट आए हुए, ठीक है, उसका मैं डेटा शेयर कर रहा हूँ, हार्दिक पटेल बैंक ऑफ बड़ौदा। उसके बाद ध्रुव चौधरी अलाहाबाद बैंक, अभी ये बैंक मर्ज हो चुका है गवर्नमेंट बैंकों में, ठीक है, ये भी आज गवर्नमेंट जॉब में है और एस एन पटेल के स्टूडेंट है। उसके बाद चित्रा महागडे बैंक ऑफ बड़ौदा में अभी जॉब कर रहे, एस एन पटेल के स्टूडेंट है। मेहुल सुंदरवा मेट्रो रेल अहमदाबाद में, जो अभी मेट्रो रेल चल रहा है सूरत में भी कुछ टाइम के बाद 2-3 सालों के बाद मेट्रो रेल स्टार्ट होने जा रहा है, तो अहमदाबाद में मेट्रो रेल 2-3 साल पहले जब रिक्रूटमेंट हुआ था तो वो एज अ मेट्रो रेल में एज अ कंट्रोलर के रूप में जॉब कर रहे हैं। उसके बाद सूरत पीपल्स बैंक का नाम सुना होता है तो वो भी एक परमानेंट जॉब है, वहां पे मिहिर टेलर जॉब कर रहे हैं। उसके बाद नेहल पटेल, वो भी सूरत पीपल्स बैंक में है और वहां पे भी एज अ परमानेंट जॉब में सेटल जॉब में जॉब कर रहे हैं। दोस्तों तो ये कुछ 8 से 10 स्टूडेंट हमारे कॉलेज के ही है और लास्ट 2-3 साल में हमारे पास गाइडेंस के लिए आए हो, गवर्नमेंट में आए हो, एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में आए हो और वहीं से गाइडेंस लेके या तो हमारे पास आए हो और गाइडेंस लेके ये लोग अब गवर्नमेंट जॉब में अच्छी पोस्ट में है। इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है लेकिन जनरल फील्ड में ग्रेजुएट बन के एग्जाम दिया हुआ है बस। तो दोस्तों ये कुछ स्टूडेंट है, ठीक है, जो हमारे पास, मैं भी आज प्राउड फील कर रहा हूँ कि कुछ कॉलेज के स्टूडेंट को मैं भी आज अच्छे करियर के लिए आज एक उसका कुछ पार्ट बन पाया। डेफिनेटली सर, यू हैव नाइस ट्रेनिंग बाय यू
and they are selected in this national banks. Yes. And all yes. private banks. Yes, sir. Thanks yes. a lot, sir. Yes. अब मैं आपको कुछ वेबसाइट शेयर कर रहा हूँ, हमारे पास 5-7 मिनट का टाइम है, मैं आपको कुछ वेबसाइट शेयर कर रहा हूँ कि आप गवर्नमेंट फील्ड में अगर जाना चाहते हो तो आज देखो एक दिन में 50 बार व्हाट्सएप पे जा रहे हैं, 50 बार फेसबुक पे जा रहे हैं, लेकिन अच्छे करियर के लिए मैं आपको ये आज एक गाइड करना चाहूंगा कि वीक में एक बार, डेली नहीं, ये कुछ वेबसाइट ऐसी है जिसके ऊपर गवर्नमेंट जॉब की रेगुलर रिक्रूटमेंट आती है, आपको किसी भी अदर सोर्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सेल्फ उसको रेगुलर देखते रहिए, 100% आपके फील्ड की कोई भी जॉब आपको छोड़ेगी नहीं। पहली बात कर रहा हूं ओजस, बहुत सारे स्टूडेंट इसको जानते होते, ऑनलाइन जॉब एप्लीकेशन सिस्टम, गुजरात गवर्नमेंट की लगभग 95-100% जो जॉब है सबके फॉर्म यहां से भरे जाते हैं। तो ओजस की वेबसाइट देखिए, यहाँ पे आप, मैं आपको कर्सल घुमा रहा हूँ, ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहाँ पे देखिए फीस, कॉल लेटर, रजिस्ट्रेशन, उसके बाद करंट एडवर्टाइजमेंट कौन कौन सी है, तो यहाँ पे सब कुछ दिया होता है। तो गूगल में जाके, गूगल भगवान में जाके डायरेक्ट सर्च करना है, कोई लिंक की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। और ये जो वेबसाइट है उसको वीक में एक बार, मेरी रिक्वेस्ट है आपको कि अगर अच्छी जॉब चाहिए तो वीक में एक बार आप इस फील्ड में जाइए और उसको देखिए आपके ग्रेजुएट रिलेटेड या टेक्निकल फील्ड रिलेटेड कौन कौन सी जॉब आ रही। तो ये हो गई दोस्तों ओजस, उसके बाद दोस्तों एक मैगजीन आता है जो 3 लैंग्वेज में आता है, गुजराती, हिंदी और इंग्लिश, रोजगार समाचार, एम्प्लॉयमेंट न्यूज। एक स्टेट डिपार्टमेंट, हमारा जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट होता है, ठीक है, स्टेट लेवल पे गुजरात गवर्नमेंट की ओर से ये प्रकाशित किया जाता है, और एक सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से 2 लैंग्वेज में होता है, हिंदी और इंग्लिश, मतलब 3 लैंग्वेज में ये एक रोजगार समाचार, एम्प्लॉयमेंट न्यूज होके एक मैगजीन आता है। देखिए इंग्लिश में आता है और एक गुजराती में आता है और एक हिंदी में आता है। तो ये जो मैगजीन है वो साप्ताहिक है, वीकली है, नेट पे जाके सर्च करिए डायरेक्टली, और ये जो मैगजीन है, ठीक है, वो आप वीकली होता है, गुजराती में भी पढ़ सकते हो, हिंदी में भी पढ़ सकते हो, इंग्लिश में भी पढ़ सकते हो। और गुजरात स्टेट में अगर कोई भी अच्छी जॉब होगी, चाहे वो गुजरात गवर्नमेंट की हो, बैंकिंग की हो, या कोई म्युनिसिपैलिटी की हो, या कोई जैसे डीजीबीसीएल इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट की हो, या तो कोई पीएसयू कंपनीज है, ONGC है, NTPC है, या अच्छी कोई कंपनी है प्राइवेट, उसकी भी अगर जॉब होगी तो रोजगार समाचार में प्रकाशित किया जाता है। और ऐसी सेंट्रल गवर्नमेंट की जो भी जॉब है, चाहे वो कोई, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई SSC है, रेलवे है, जैसे हमारे जो आर्मीज है, ठीक है, एयरफोर्स है, नेवी है, या तो अलग अलग जो गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से, या तो गवर्नमेंट की कंपनियां से, प्राइवेट अच्छी कंपनियां है, उसकी अगर जो जॉब है तो वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज में वीकली प्रकाशित किया देता है। देखिए यहाँ वीकली लिखा है। तो मेरी आपको ये भी रिक्वेस्ट है, अच्छी जॉब कोई भी चाहिए, हर एक का यहाँ पे आपको कंप्लीटली इंफॉर्मेशन दिया होता है। तो ओजस, एम्प्लॉयमेंट न्यूज, UPSC, हमने दोस्तों UPSC की ज्यादा बात नहीं की यहाँ पे, ठीक है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का टॉप लेवल का डिपार्टमेंट है, जो Class 1, Class 2, IAS, IPS, IRS ऐसे 15-20 गवर्नमेंट के कैडर है, उसमें रिक्रूटमेंट करते हैं, उसकी भी वेबसाइट है। तो आप देखिए यहाँ पे एग्जामिनेशन लिखा है, रिक्रूटमेंट लिखा है, फोर्थ कमिंग एग्जामिनेशन कौन कौन से आने, प्रीवियस ईयर के पेपर, कट ऑफ, एनुअल कैलेंडर, सब कुछ दिया है दोस्तों, बस राह ये है कि आप कब उसको विजिट करेंगे। उसके बाद दोस्तों मैंने बात की स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के 3 लेवल की रिक्रूटमेंट आती थी, असिस्टेंट क्लर्क और इंस्पेक्टर। तो देखिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन, एडमिट कार्ड, आंसर की, रिजल्ट, देखिए यहाँ पे एग्जामिनेशन कैलेंडर, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, सिलेबस, और क्या चाहिए। तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की वेबसाइट आती है। उसके बाद दोस्तों गुजरात गवर्नमेंट की जो GPSC की एग्जाम है, तो GPSC के लिए खुद का वेबसाइट है, यहाँ पे भी देखिए कैलेंडर, एडवर्टाइजमेंट, एग्जाम, इंटरव्यू, रिजल्ट, यहाँ पे वापस एडवर्टाइजमेंट, कैलेंडर की, ईयरली कैलेंडर क्या है, एग्जाम शेड्यूल क्या है, और अप्लाई ऑनलाइन, मतलब ये दोस्तों सारी वेबसाइट ऐसी है जो रेगुलर अगर आप वीक में एक बार विजिट करोगे ना, जॉब है ना मार्केट में कभी कम नहीं पड़ेगी, नो डाउट। बहुत सारे सुना होता है बेरोजगारी है, लेकिन जिसको जॉब चाहिए वो ढूंढ लेंगे, उनको बैठने की जरूरत नहीं है दोस्तों। उसके बाद गुजरात गवर्नमेंट की मैंने जो बात की, जैसे तलाटी है, सचिवालय में क्लर्क है, जूनियर क्लर्क है, ये सारी वैकेंसी गौण सेवा पसंदगी मंडल की रिक्रूटमेंट की वेबसाइट से होती है, और यहाँ पे देखो लिखा हुआ है भर्ती, मतलब जो भी रिक्रूटमेंट होता है उसका एग्जामिनेशन सब कुछ लिखा हुआ है,
तो GSSSB गुजरात गौण सेवा पसंदगी मंडल। उसके बाद दोस्तों पुलिस डिपार्टमेंट की अगर कोई रिक्रूटमेंट होती है, जैसे अभी PSI चल रहा है, कांस्टेबल चल रहा है, ठीक है, तो उसके लिए पुलिस डिपार्टमेंट का खुद का भी बोर्ड है और आप OJAS की वेबसाइट पे जाके भी वहां फॉर्म भर सकते हो। उसके बाद जैसे मैंने बताया, देखो बैंकों की भर्ती की बात करो अगर दोस्तों, तो SBI की बात करो तो SBI की खुद की वेबसाइट पे जाओगे तो भी डायरेक्ट मिल जाएगा। दूसरा, सारी जितनी भी एग्जाम आती है बैंकों की, वो IBPS की वेबसाइट पे जब जाओगे आप, ठीक है, तो IBPS की वेबसाइट पे हर एक एग्जाम के लिए फॉर्म, रिजल्ट, रिक्रूटमेंट सब कुछ दिया होता है। तो दोस्तों ये सारी वेबसाइटें ऐसी थी कि जो आप रेगुलर अगर विजिट करोगे और रेगुलर अगर आप एग्जाम के लिए अगर आप जाना चाहते हो, तो ये सारी वेबसाइटें ऐसी है जो आपको अच्छी तरह से करियर के लिए जो शेड्यूल प्लान होता है वो सारी चीजें वहां पे अवेलेबल होती है। दोस्तों ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, यहाँ पे आप लोगों ने लगभग मोर देन 75 स्टूडेंट रेगुलर पूरा 1 आवर्स मुझे आपने सुना, और मैंने पूरा, नो डाउट हम फिजिकली नहीं जुड़े, हमारे एक्सप्रेशन देख नहीं पाएंगे, लेकिन फिजिकल जैसा आपको मैंने टच देने का पूरा कोशिश किया है, ठीक है, और उम्मीद करता हूं कि जो आज मैंने आपको जो भी गाइडेंस दिया है वो कहां ना कहां आपको अच्छे करियर के लिए भले 1% भी अगर काम आए तो उसके लिए मुझे बहुत खुशी होगी। और अगेन मैं कॉलेज का भी धन्यवाद करना चाहूंगा, आभारी हूँ, और रोजगार डिपार्टमेंट सूरत एम्प्लॉयमेंट ऑफिस, उसने भी मुझे इन्वाइट किया, उसके लिए मैं उसका भी आभार हूँ, ठीक है। कोई भी अगर फ्यूचर में जब भी किसी गाइडेंस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ऑलवेज वेलकम, 100% हम सारे स्टूडेंट के लिए गाइडेंस के लिए ही है। और लास्ट में मैं आपको मैनेजमेंट से भी शायद होगा शायद नहीं होगा तो मैं यहाँ बता देता हूँ कि रोजगार डिपार्टमेंट का एक लिंक बनाया हुआ है रोजगार डिपार्टमेंट ने, कि जो भी स्टूडेंट आगे जाके फ्यूचर में, ये लिंक इसलिए होते हैं कि ऐसे वेबिनार जो रोजगार डिपार्टमेंट करते होते हैं गुजरात गवर्नमेंट की ओर से, तो जो भी स्टूडेंट के आगे जाके जो फीडबैक होते हैं उसके ऊपर ऐसे कॉलेज के लिए गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स जो होते हैं गाइडेंस के, वो अच्छी तरह से डिसाइड कर पाए। इसलिए एक यहाँ पे जो चैट बॉक्स है हमारा, उसमें रोजगार डिपार्टमेंट थ्रू एक लिंक बनाया हुआ है, उसको मैं यहाँ पे शेयर करूंगा, तो सारे स्टूडेंट वो लिंक को अगर अच्छी तरह से अगर फुलफिल करेंगे तो फ्यूचर में ऐसे गाइडेंस के गवर्नमेंट को जब भी प्रोग्राम करने होते तो उसके लिए वो बेनिफिटेड होता है। दूसरा, फ्यूचर में कभी भी कोई वैकेंसी आएगी तो रोजगार डिपार्टमेंट आपको इंटीमेट भी करेगा, ये लिंक में अगर रजिस्ट्रेशन किया होगा तो आपको आपके फील्ड की वैकेंसी आएगी तो भी, और जनरल फील्ड की वैकेंसी आएगी तो भी रोजगार डिपार्टमेंट आपको इंटीमेट करेगा, ठीक है। तो मैं जैसे ही मेरा अभी खत्म हो रहा है, मैं आप कॉलेज के रविश सर को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आगे का वेबिनार का हैंडल करिए। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। हेलो, सर आपनो माइक बंद छे, सर रविश सर आपनो माइक बंद छे। यस, थैंक यू सो मच भीमानी सर फॉर सच वंडरफुल सेशन टू मेक अवेयर अवर स्टूडेंट रिगार्डिंग प्रेजेंट सिनेरियो एंड अपॉर्चुनिटी। आई टेक प्रिविलेज टू कन्वे वोट ऑफ थैंक्स टू स्पीकर भीमानी सर फॉर sparing your valuable time from your busy schedule. I would like to thank our Vidyabharati Trust Principal Dr. Piyush Jain, Department Head Chirag B. Patel, TNP Officer Dr. Damayanti for organizing this event. I would like to thank our TNP team and all faculty members for their help and support for successful execution of program. Thanks to dear students and other audience for joining session. Thank you. Here session is closed. See you at 2 PM for second session. मैं चाहिए चैट बॉक्स ने के अंदर मैंने रोजगार डिपार्टमेंट का लिंक शेयर किया हुआ है, ठीक है। हाँ, and all kindly fill your feedback in this link, and I will also share this link in student group. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you, sir. Can I leave? Okay, sir. Yes. Thank you. Okay.